पाकिस्तान के सूबे सिंध के ज़िले थरपारकर में शदीद बारिश 2 दिन से चल रही है और यहाँ के जो लोग हैं उनका जो अक्सर गुज़र सफ़र है वो खेती बाड़ी पे होता है और इस बारिश ने बहुत ही तबाही मचा दी है। इस बारिश को लेकर यहाँ के लोग बहुत से परेशान हैं। इस मौसम की बारिश से कई बातों का बायस बनती है, जिसमें बीमारी भी इस मौसम में आ सकती है। इस मौसम में बारिश आने से और उसके साथ साथ फसलों का भी बहुत सा नुकसान हो सकता है। 2 दिन से लगातार बरसात ने लोगों को परेशान कर रखा है और लोग जो हैं वो बहुत से परेशान हैं।